बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। सर्दियां आते ही बहुत से मसले मसाइल भी शुरू हो जाते हैं, मगर उनसे बचने के लिए हर चीज़ का हल मौजूद है। आपने अक्सर देखा होगा कि सर्दी आते ही नज़ला, ज़ुकाम, कंजेशन, इस तरह के जो मसले हैं ये बहुत ज़्यादा हो जाते हैं और हर इंसान जो है सिमट के रह जाता है। मगर जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, इसको बना के, इसको खा के आप बिल्कुल फ़िट रहेंगे और हर काम जो है ये बाकी दिनों की तरह करते रहेंगे। यहाँ पे आप देख सकती हैं कि मैंने लिए हैं काले चने। इनकी मिकदार है 1 किलो। आप मिकदार को कम ज़्यादा कर सकती हैं। इनको मैंने अच्छे से साफ़ कर दिया है कि जो भी पत्थर वगैरह इसके अंदर होते हैं, जो भी कंकड़, उनको हमने निकाल लेना है और चनों को अच्छे से साफ़ कर लेना है। और ग़िज़ाई एतबार से भी देखा जाए तो चने की अफादियत से कोई इनकार नहीं कर सकता। इसके अंदर वाफर मिकदार में आयरन पाया जाता है, कैल्शियम पाया जाता है और सबसे बढ़कर फाइबर। जितनी भी छिलके वाली दालें होती हैं वो हमारे लिए बहुत ज़रूरी हैं और इनके अंदर प्रोटीन भी बहुत ज़्यादा मिकदार में पाया जाता है। साबुत माश और काले चने जो हैं ये गोश्त का नेमुल बदल होते हैं, लिहाजा इनको अपनी खुराक में ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। चने को मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब एक पतीला लिया है जिसके अंदर ये चने हैं ये मैं डाल दूँगी और इनको ड्राई रोस्ट करूँगी। तकरीबन 15 से 20 मिनट लग जाएंगे हमको इसको ड्राई रोस्ट करते हुए। चम्मच बराबर चलाते रहिएगा। पहले 2 मिनट में आप फ्लेम हाई रखें और उसके बाद इसको मीडियम के ऊपर ले आएँ। ये जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, आप यकीन जानें इससे आपको बहुत ज़्यादा ताकत मिलेगी, आपको फ़ायदा होगा और सर्दी के असरात से आप बहुत हद तक महफूज रहेंगे। इसलिए अब सर्दी में जब भी बनाएं, दाल के बजाय चने ही बनाएं। हर उम्र के हर फर्द के लिए ये जो चने हैं ये बहुत ही फ़ायदेमंद हैं। ख़ास तौर पे मैं बुज़ुर्गों के लिए ये चीज़ जो है ये आपको कहती हूँ कि ये बुज़ुर्गों को बना के दें, क्योंकि उनको एनर्जी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, उनकी हड्डियाँ कमज़ोर हो गई होती हैं। अगर आप इस तरह की चीज़ें उनको देंगी तो इंशाअल्लाह वो सर्दी के असरात से बहुत महफूज रहेंगे और आपको ढेरों दुआएँ देंगे। आप देखें जो हमारे चने थे इनके ऊपर काले काले निशान जो हैं ये आना शुरू हो गए हैं। इसका मतलब है ये हमारे जो चने हैं ये ऑलमोस्ट रोस्ट हो चुके हैं। अब मैं इनको खुले बर्तन में निकाल लूँगी और बाद में इनको अच्छे से पिसवा लूँगी। जब हमने पिसवा लिया तो ये बिल्कुल एक पाउडर फॉर्म में आ जाता है। अब हमने क्या करना है, अब हमने लेनी है छलनी। हमने छलनी के अंदर डाल के इसको अच्छे से छान लेना है। ये अमल जो है ये आपने 2 दफ़ा करना है। पहले किसी मोटी छलनी का इंतखाब कीजिएगा और उसके बाद किसी बारीक का। इससे फ़ायदा ये होगा कि जो भी छिलके वगैरह रह गए होंगे वो जो हैं वो निकल आएंगे। ये जायके में चनों की दाल के जैसे ही होंगे, मगर इसके अंदर जो अफादियत है, जो ग़िज़ाइयत है वो कई गुना ज़्यादा है। इसलिए अब जब भी बनाएं तो काले चने ही बनाएं। अब दोबारा से मैंने चनों को अच्छे से छान लिया है और जो भी इसके छिलके या मोटा मोटा सा जो इसका दाना रह गया है उसको मैं अब अलग कर दूंगी। मगर ये ज़ाया नहीं होगा, ये किसी और रेसिपी के अंदर बहुत अच्छा सा इस्तेमाल हो सकता है। काले चने जो हैं ये किसी भी फार्म के अंदर हों तो ये ताकत का ज़रिया ही होते हैं। चाहे आप भुने चने खा लें, उबले हुए या सालन के अंदर, ये आपको फ़ायदा ही देंगे और साथ में आपकी इम्यूनिटी को भी ये बूस्ट करेंगे। अब मुझे ज़रूरत होगी किसी कढ़ाई की या किसी बड़े पतीले की, जिसके अंदर मैं डाल दूंगी देसी घी।
देसी घी जो है ये चीज़ की मिकदार के लिहाज से आधा जाता है। जिस तरह के किलो एक चने थे तो हमने आधा किलो जो है वो घी इसके अंदर शामिल करना है। अब जितना भी ये चनों का जो पाउडर था ये मैं इसके अंदर डाल दूंगी और इसकी भुनाई शुरू कर दूंगी। पहले 1 से 2 मिनट हम इसको तेज़ आंच के ऊपर पकाएंगे ताकि इसका जो घी है ये अच्छे से पिघल जाए, और बाद में इसका फ्लेम जो है ये हम कर देंगे मीडियम टू लो के दरमियान में। अब हमने बस इसी तरह से मुसलसल चम्मच चलाते रहना है और 15 से 20 मिनट इसकी भुनाई करनी है। आप जब इसको खाएंगे फिर आपको अंदाज़ा होगा कि ये कितना ही मज़ेदार सा और कितना ग़ज़ाइयत से भरपूर है, जो कि आपको बिल्कुल तवाना कर देगा। तकरीबन 15 मिनट गुज़र चुके हैं। ये आप देखें कि चनों के अंदर बबल से बनना शुरू हो गए हैं। ये इस चीज़ की निशानी है कि हमारे जो चने हैं ये अच्छी तरह से पक चुके हैं और इनकी भुनाई ज़बरदस्ती हो चुकी है। अब बस हमें इंतज़ार रहेगा कि जैसे ही ये घी छोड़े। जैसे ही इन्होंने घी छोड़ दिया तो हमारे जो चने हैं, चनों का जो पांडा है ये बिल्कुल तैयार हो जाएगा। जैसे जैसे ये भुनती जाएगी इसका जो रंग है ये सुनहरा होता जाएगा और आप यकीन जाने कि आपके मोहल्ले का जो आखिरी घर है वहाँ तक इसकी खुशबू जाएगी। ये आप देखें इसका जो कलर है ये डार्क होना शुरू हो गया है। अब यहाँ पे मैं ऐड कर दूँगी आधा किलो चीनी। चाहे आप पीस के डाल लें, चाहे आप इसी तरह से दानेदार डाल सकती हैं। इसको 2 से 3 मिनट मज़ीद हम पकाएंगे और जो भी नट्स आपके पास हों, जो भी आप पसंद करती हैं, अब वो इसके अंदर डाल दें और हमारी मज़ेदार सी चनों की जो रेसिपी है ये हो गई है तैयार। इसको आप ज़रूर ट्राई करिएगा। इसको बनाना बहुत ही आसान है, थोड़ी सी बस मेहनत है, वो भी आपको बुनाई करते वक्त लगानी है। चनों की इस दाल को आप किसी भी वक्त खा सकती हैं। अलबत्ता अगर आप इसको सुबह नाश्ते में या रात को सोने से पहले दूध के हमरा लें तो आप इसकी ज़्यादा से ज़्यादा जो इसका फ़ायदा है वो उठा सकती हैं। दूध के बजाय अगर आप कहवे का भी इस्तेमाल करें तो वो भी बहुत अच्छा है। आपने अक्सर बुज़ुर्गों को देखा होगा कि जो कमज़ोरी की वजह से या उम्र के लिहाज से भी अक्सर कांपते रहते हैं, उनके हाथ पांव जो होते हैं इस तरह से कांपते रहते हैं। इस मसले को रशा का मसला कहा जाता है, जो कि चनों के इस्तेमाल से काफ़ी हद तक ख़त्म हो जाता है। और ये मेरा आपको चैलेंज भी है कि आप उनको ये जो पांडा है ये बना के दें और बाद में आप देखिएगा कि उनकी जो सेहत है वो कितनी अच्छी होती है और उनकी कमज़ोरी भी कितनी हद तक ख़त्म हो जाएगी। और मेरा आपको मशवरा है कि सर्दियों में दिन चूँकि छोटे होते हैं तो एक वक्त का खाना जो है उसकी जगह पर ये दाल इस्तेमाल की जाए या भुने हुए जो चने हैं वो इस्तेमाल किए जाएं।
अब हम नट्स को इसके अंदर डाल देंगे और ये आप देखें कि जो घी है ये साइडों पे नज़र आना शुरू हो गया है। अब हम फ्लेम को कर देंगे बंद और इसको अच्छे से कर लेंगे मिक्स। लीजिए हमारा मज़ेदार सा सर्दियों का जो पांडा है ये हो गया है तैयार। इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ठंडा होने के बाद आप इसको किसी भी शक्ल का काट के खा सकती हैं और इस्तेमाल कर सकती हैं। रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू।